आपने कभी सोचा है कि इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट में 1 स्टार, 2 स्टार, 3 स्टार, 5 स्टार का क्या मतलब होता है? ये रेटिंग आपको बताती हैं कि इक्विपमेंट कितना एनर्जी एफिशिएंट है। 1 स्टार का मतलब है सबसे कम एनर्जी एफिशिएंट, जबकि 5 स्टार का मतलब है कि सबसे ज़्यादा एनर्जी एफिशिएंट। जब आप कोई इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट खरीद रहे हो तो 5 स्टार रेटिंग वाला लेना ज़्यादा फायदेमंद होता है। यह न सिर्फ आपके बिजली बिल को कम करेगा बल्कि एनवायरनमेंट के लिए भी अच्छा है। अगली बार जब आप शॉपिंग करें तो स्टार रेटिंग ज़रूर चेक करें। थैंक्स।